بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اب دیکھیے ناظرین، 19 مئی کو وینس، جو کہ محبت، دولت، آپ کی کریٹو ابیلٹیز، شادی، رشتے، آپ کی زندگی میں جتنی بھی لگژریز ہیں، ان تمام چیزوں کا پلینٹ ہے، ٹارس اور لیبرا کا رولنگ لارڈ بھی ہے، تو یہی پلینٹ 19 مئی کو اپنے ہی گھر میں، یعنی کہ ٹورس میں ٹرانزٹ ہو رہا ہے۔ تو وینس کی یہ ٹرانزٹ تمام بروج کے لیے بہت اچھے اثرات لائے گی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ایریز سے لے کر پائسیز تک تمام بروج کے لیے یہ اثرات کیسے رہیں گے۔ ایریز، برج حمل، ایریز، اب وینس 19 مئی کو آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں آ جائے گا، اور جب 19 مئی کو وینس آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں آئے گا تو آپ کے فائنانسز، یعنی کہ پیسوں کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے۔ اس ڈیوریشن میں اگر آپ کا پراپرٹی کے حوالے سے کوئی بھی معاملہ، کوئی جھگڑا چل رہا تھا، تو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ آبائی جائیداد سے آپ کو فائدہ ہوگا، کوئی پراپرٹی سیل کرنا چاہتے ہیں وہاں سے آپ کو فائدہ ہوگا، اور اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ٹائم اچھا رہے گا۔ اور ویسے بھی اس ڈیوریشن میں آپ کی بات چیت میں، آپ کی بول چال میں مٹھاس آئے گی، آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے، آپ کے اپنے کلیگز کے ساتھ، اپنے سینئرز کے ساتھ تعلقات اچھے ہو جائیں گے، تو کام کی جگہ پر بھی معاملات بہتری کی طرف جائیں گے۔ اور اگر آپ کے پیدائشی زائچے میں وینس کی پوزیشن بہت اچھی ہے، تو یہ وقت آپ کو کچھ بڑے فائدے ضرور دے جائے گا۔ تو اگر تو آپ کے پیدائشی زائچے میں وینس اچھا بیٹھا ہوا ہے، تو یہ وقت آپ کو کچھ بڑے فائدے ضرور دے گا۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا بار چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ سکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس اپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں کانٹیکٹ کیجئے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ٹورس، برج سور، ٹورینز، وینس آپ کے پہلے اور چھٹے گھر کا مالک ہے، آپ کے پہلے گھر میں آ جائے گا۔ تو جب آپ کے پہلے گھر میں آئے گا تو آپ کی پرسنالٹی کے اندر، آپ کی شخصیت کے اندر ایک نکھار پیدا ہوگا، ایک مقناطیسی کشش آپ کی ذات کے اندر آ جائے گی۔ دوسرے لوگ بھی آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، آپ لوگ بہت ذہنی کام کریں گے، کریٹیو کام کریں گے، آپ لوگوں کی سوچ بہت اچھی رہے گی، آپ لوگوں کی سوچ کے اندر خوبصورتی آ جائے گی، دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، تو مالی فائدے بھی آپ کو ہوں گے۔ لیکن اس ڈیوریشن میں آپ لوگوں کے اخراجات بڑھیں گے۔ اخراجات کن چیزوں پر ہو سکتے ہیں؟ جیسے کوئی مہنگی چیزیں، کپڑے، جوتے، انٹرٹیننگ چیزیں، پرفیوم، ایسی چیزوں پر پیسہ خرچ زیادہ ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا جو بے روزگار ہیں، تو آپ کو جاب کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس ڈیوریشن میں آپ کو ایک اچھا بہتر روزگار بھی مل جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ وقت ان تمام لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا جو سنگل ہیں۔ آپ کا اس ڈیوریشن میں کسی کے ساتھ رشتہ طے ہو سکتا ہے، اگر آپ رشتے کی تلاش میں ہیں تو رشتہ طے ہونے کے امکانات بہت زیادہ رہیں گے۔ دوسری طرف وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں، ان کی لو لائف بہت اچھی رہے گی، آپ دونوں کو مل بیٹھ کے بات کرنے کا موقع ملے گا، رشتے میں محبت پیدا ہوگی، چاشنی آئے گی۔ لیکن وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، انہیں اپنے رشتے کو تھوڑا سمجھداری کے ساتھ لے کر چلنا ہوگا، لیکن محبت کے معاملات بہت اچھے رہیں گے اس ڈیوریشن میں۔ تو اگر تو آپ کے پیدائشی زائچے میں وینس اچھا بیٹھا ہوا ہے، تو یہ وقت آپ کو کچھ بڑے فائدے ضرور دے گا۔ اور اگر آپ اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہتے ہیں، اپنا بار چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ سکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس اپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں کانٹیکٹ کیجئے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیں، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے گا، انفو چنکس کو سبسکرائب کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ جیمنائی، برج چوسا،
जेमिनाइज वीनस आपके पांचवें और बारहवें घर का मालिक है, तो 19 मई को वीनस आपके बारहवें घर में आ जाएगा। तो वीनस जब आपके बारहवें घर में आएगा तो एक तो आपके लिए बैरून मुल्क सफ़र की राहें खुलेंगी। अगर तो आप किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, दूसरे मुल्क जाके जॉब कारोबार करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए यह वक्त अच्छा रहेगा। लेकिन इस ड्यूरेशन में एक्सपेंसेस बढ़ेंगे, कुछ नुकसानात भी हो सकते हैं, तो पैसों के मामलात में आपने मोहतात रहना है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में हॉस्पिटल का चक्कर लग सकता है। इसके अलावा ये वक्त उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा जो किसी दूसरे मुल्क जाके पढ़ना चाहते हैं, या फिर आप जॉब कारोबार के सिलसिले में किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए यह वक्त बेहतर है। ऐसी कोशिश आप कर सकते हैं, क्योंकि इस ड्यूरेशन में अगर आप वीज़ा या इमिग्रेशन के लिए भी अप्लाई करते हैं तो आपको इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। और वो तब अगर आपके पैदाइशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर दे जाएगा। इस ड्यूरेशन में आपने अपने जीवन साथी के साथ ताल्लुक बेहतर बना के रखने की कोशिश करनी है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपका अपने जीवन साथी के साथ कोई गलतफहमी वाला मामला हो सकता है, और अगर कोई झगड़ा हुआ, अगर कोई इख्तलाफ पैदा हुआ, तो वो महज गलतफहमी की वजह से ही हो सकता है। तो इसलिए आपने अपने रिश्तों को बेहतर बना के रखना है, अपने रिश्तों में आपने गलतफहमियों को जगह नहीं लेने देनी। तो अगर तो आपके पैदाइशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। कैंसर, बुर्ज सरतान। कैंसरियंस, वीनस आपके 11वें और फोर्थ हाउस का लॉर्ड है, चौथे घर का मालिक है, और अब 19 मई को वीनस आपके 11वें घर में आ जाएगा। तो वीनस का 11वें घर में आना आप लोगों के लिए बहुत आइडियल किस्म का माहौल बनाएगा। अब आपकी वो ख्वाहिशात, वो ख्वाब पूरे हो सकते हैं जिनके बारे में एक अरसे से आप सोचते आ रहे हैं। इस ड्यूरेशन में आप लोग बहुत रोमांटिक भी रहेंगे। अगर आप किसी को पसंद करते हैं, मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। अगर आपका किसी के साथ बहुत अच्छा प्यारा रिश्ता रहा है और वो रिश्ता टूट गया था या कोई इख्तलाफ पैदा हो गया था, तो रूठों को मनाने के लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा माली मामलात आप लोगों के बहुत अच्छे रहेंगे, फाइनेंसिस बेहतर हो जाएंगे, और इसके साथ साथ ये वक्त आप लोगों के लिए कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ भी लेकर आएगा। आपको आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। वो तमाम लोग जो जॉब कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, उनके लिए मामलात अब बहुत अच्छे हो जाएंगे। इसके अलावा आप लोग अपने लिए और अपने प्यारों के लिए कुछ महंगी चीज़ें, कुछ महंगे तोहफे तोहफ़ भी ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो सैर व सियाहत के लिए जाना चाहते हैं, या फिर आप अपने जीवन साथी के साथ, आप अपने बिलव्ड के साथ कहीं आउटिंग पर जाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी यह टाइम बेहतर रहेगा। और वैसे भी इस ड्यूरेशन में आपको अपने घर से भी, अपने बहन भाइयों की तरफ से भी सपोर्ट मिलेगी। तो अगर तो आपके पैदाइशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लियो, बुर्ज असद। लियोस, वीनस 19 मई को आपके करियर हाउस में आ जाएगा, और वीनस बजाते खुद है ही लग्जरीज का, कंफर्ट का प्लेनेट है। वैसे वीनस आपके 10th और 3rd हाउस का लॉर्ड है। आपके 10th हाउस में आएगा तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ बेहतर हो जाएगी,
काम की जगह पर ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे, काम की जगह पर आपको कामयाबियां मिलना शुरू हो जाएंगी, आपको अपने कामों की वजह से इज्जत मिलेगी, शोहरत मिलेगी। अगर आप किसी मैनेजिंग पोजीशन पर हैं या किसी टीम को लीड कर रहे हैं तो आपके अंदर एक ऐसी ज़बरदस्त ताकत रहेगी कि आप लोग अपने काम बड़े अच्छे अंदाज में करवा सकेंगे। और इसके साथ साथ इस ड्यूरेशन में आपके कुछ हायर अथॉरिटीज़ के साथ ताल्लुकात भी बन सकते हैं और ये ताल्लुकात आपको आगे चलकर बड़े फ़ायदे भी देंगे। इसके अलावा अगर आप कोई नई गाड़ी प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं तो उसके लिए भी टाइम बहुत अच्छा है। और अगर आप नई गाड़ी प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं तो उसमें आपको खुशी भी बहुत मिलेगी और आपके आसपास के लोग भी आपको सपोर्ट करेंगे, तो ओवरऑल घर का माहौल भी अच्छा रहेगा। हाँ, अगर आप कोई भी बड़ा काम करने वाले हैं, कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं, तो आपको अपने घर के बड़े बुज़ुर्गों के साथ मशवरा लाजमी करना चाहिए। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। वर्गो बुर्ज सुमला। वर्गोस 19 मई को वीनस आपके 9th हाउस में आ जाएगा। वीनस वैसे भी आपके 2nd और 9th हाउस का लॉर्ड ही है, लेकिन जब वीनस आपके 9th हाउस में आएगा तो आपका मजहब की तरफ रुझान ज़्यादा हो जाएगा। मजहबी कामों में दिलचस्पियां बढ़ेंगी, आपको दूर दराज के सफ़र भी कर सकते हैं, मजहबी सफ़र कर सकते हैं, उम्रे के लिए जा सकते हैं या ज़ियारात के लिए जा सकते हैं या कोई भी मजहबी सफ़र आप करते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा आप लोग बड़े ज़हीन भी रहेंगे, समझदारी वाले काम करेंगे, समझदारी वाले फैसले करेंगे। और ये वक्त स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप स्टूडेंट हैं, हायर एजुकेशन के लिए किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, तो आपको अब स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहिए या अपनी पसंद के कॉलेज यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में अगर आप एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका एडमिशन भी हो जाएगा और आपको वीज़ा प्रोसेसिंग में भी आसानियाँ मिलती रहेंगी। इसके अलावा घर का माहौल अच्छा रहेगा, मियाँ बीवी का रिश्ता भी बेहतर रहेगा, दोस्तों के साथ ताल्लुकात अच्छे रहेंगे, करियर भी आप लोगों का अच्छा रहेगा। और अगर आप कुछ वज़ायफ़ शुरू करना चाहते हैं, ज़िक्र अज़कार करना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के आगाज़ के लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। लिब्रा बुर्ज वीसान। लिब्रास, वीनस जो कि आपका रूलिंग लॉर्ड भी है, आपके 8वें और पहले घर का मालिक भी है, अब 19 मई को आपके 8वें घर में आ जाएगा। 8वां घर जायचे का अच्छा घर नहीं माना जाता, लेकिन 8वें घर में जब वीनस आएगा तो कुछ मामलात में आपको थोड़ा मोहतात रहने का इशारा भी देता है, लेकिन कुछ मामलात बेहतर भी हो जाएंगे। अब देखिए, इस ड्यूरेशन में उन तमाम लोगों के लिए वक्त बहुत अच्छा रहेगा जो रिसर्च करते हैं या कोई भी ऐसा छुपा हुआ काम करते हैं, एस्ट्रोलॉजी, केमिस्ट्री, न्यूमरोलॉजी या ऐसे कोई भी काम करते हैं, उनके लिए यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग पुलिस में हैं, वकील हैं, इन्वेस्टिगेटिव किस्म का काम करते हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे दे जाएगा। इसके अलावा आपने अगर कोई लॉटरी प्राइस बॉन्ड खरीद कर रखा था तो लॉटरी से फ़ायदा हो सकता है, प्राइस बॉन्ड से फ़ायदा हो सकता है। अगर आप कुछ महंगी चीज़ें ख़रीदना चाहते हैं, कोई गाड़ी या कोई प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं, तो उसके लिए मशवरा है कि आपने
वीनस जब तक आपके आठवें घर में है, आपने ऐसी कोई महंगी चीज नहीं खरीदनी। और हाँ, ये वक्त उन तमाम लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा जो शादीशुदा हैं, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपको अपने ससुराल की तरफ से कुछ माली मदद हो सकती है, ससुराल से माली फायदा हो सकता है। तो अगर आपको पैसों की जरूरत पड़ती है तो आप अपने ससुराल से माली मदद मांग सकते हैं, वो आपको इनकार नहीं करेंगे। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फायदे जरूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। स्कॉर्पियो बुर्ज अक्रब। स्कॉर्पियंस, वीनस आपके सातवें और बारहवें घर का मालिक है और 19 मई को वीनस आपके सेवंथ हाउस में ही आ जाएगा। तो वीनस जब आपके सेवंथ हाउस में आएगा तो आपकी शादीशुदा जिंदगी को बहुत बेहतर बनाएगा। वो तमाम स्कॉर्पियंस जिनकी अज़दवाजी जिंदगी एक अरसे से खराब चली आ रही थी, तो अब आपका रिश्ता बेहतर हो जाएगा। बल्कि यहां तक कि अगर आपकी बात तलाक तक भी पहुंच चुकी है तो वो रिश्ता दोबारा से वापस जुड़ने की पोजीशन में आ जाएगा। इसके अलावा अगर आप किसी को पसंद करते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो रिश्ते की बात को आगे बढ़ाने के लिए, रिश्ता तय करने के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। आप रिश्ते की बात को आगे बढ़ा सकते हैं क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपका रिश्ता तय हो सकता है। इसके अलावा नंबर 3 पे ये है कि अगर आप किसी दूसरे मुल्क जाना चाहते हैं, दूसरे मुल्क जाके कुछ जॉब कारोबार करना चाहते हैं, तो वहाँ पे भी आपको आसानियाँ मिलेंगी। आप जॉब की तलाश कर सकते हैं, आप वीज़ा इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बल्कि अगर आप पहले से ही किसी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं, वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन में कोई मसाला था, तो अब ऐसे मसाइल भी दूर होंगे। अब आपको इमिग्रेशन के लिए या वहाँ पे आबाद होने के लिए जो डॉक्यूमेंटेशन है वो प्रोसेस करनी चाहिए, आपको इंशाल्लाह वहाँ पे कामयाबियाँ मिलेंगी। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। सजिटेरियस भुर्ज कौस। सजिटेरियंस, वीनस आपके सिक्स और अलेवंथ हाउस का लॉर्ड है। छठा घर जायचे का अच्छा घर नहीं माना जाता, लेकिन जब छठे घर में वीनस आता है तो आपकी ज़िंदगी को बेहतर भी बनाता है। आपके करियर के लिए यह वक्त अच्छा रहेगा। आप अपनी ज़्यादा केयर करेंगे, आपकी डेली एक्टिविटीज़ पहले से ज़्यादा पुर असर हो जाएंगी, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपके अंदर मुकाबला करने की जुस्तजू भी रहेगी। तो अगर आप कोई भी ऐसा काम करते हैं, ऐसा कारोबार करते हैं कि जिसमें आपको अपने कलीग्स के साथ, अपने आसपास के लोगों के साथ एक मुकाबले की फिज़ा में रहना होता है, तो ये वक्त आपको बड़े फ़ायदे दे जाएगा। जैसे अगर आप मार्केटिंग सेक्टर में हैं, आपको कुछ टारगेट्स अचीव करने हैं, तो अब आप लोग अपने टारगेट्स अचीव कर लेंगे और बाकी शायद वैसे टारगेट्स अचीव ना कर सकें। अगर आप स्टूडेंट हैं, किसी कंपेटिटिव एग्ज़ाम में बैठना चाहते हैं, मुकाबले की इम्तहान की तैयारी कर रहे हैं या इम्तहान दे रहे हैं, तो आपको बड़ी कामयाबी मिल सकती है। या फिर कोई भी ऐसा काम कि जहाँ पे आपको एक मुकाबले की फिज़ा का सामना रहता है, तो इस ड्यूरेशन में वहाँ पे आप लोग लीड करते हुए, आगे निकलते हुए, बाकियों के पीछे छोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए इंशाल्लाह अच्छा भी रहेगा। और हाँ, अगर आप जॉब कर रहे हैं, अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, जॉब तब्दील करना चाहते हैं, बेहतर जॉब के लिए जाना चाहते हैं, तो ये वक्त बहुत अच्छा है। आपको लाजमी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इस ड्यूरेशन में अगर आप कोशिश करते हैं तो आपको इंशाल्लाह कामयाबी मिलेगी। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा।
और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें। अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। कैप्रिकॉन बुर्ज जद्दी। कैप्रिकॉनियंस, वीनस आपके फिफ्थ और टेंथ हाउस का लॉर्ड है और वीनस अब आपके पांचवें घर में आ जाएगा। वीनस जब आपके पांचवें घर में आएगा तो आपकी जिंदगी में खुशियां आएंगी, लग्जरीज बढ़ेंगी, कंफर्ट बढ़ेगा, आप लोग पहले से कहीं ज़्यादा रोमांटिक हो जाएंगे। और वैसे भी पिछले काफ़ी टाइम से आप लोगों की जिंदगियों में रोमांस आया हुआ है, लेकिन जब वीनस, जो कि बजाते खुद प्लेनेट ही रोमांस का है, लग्जरीज का प्लेनेट है, तो जब ये आपके फिफ्थ हाउस में आएगा तो आपको कहीं ज़्यादा रोमांटिक बना देगा। आपका मूड बहुत अच्छा रहेगा, आपकी दोस्तों के साथ मुलाकातें रहेंगी, आप लोग अपने दोस्तों पर, अपने प्यारों पर पैसा खर्च करेंगे, उनके लिए तोहफे तोहफ़ खरीदेंगे। इसके अलावा अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, मोहब्बत का इजहार करना चाहते हैं, तो मोहब्बतों के इजहार के लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप स्टूडेंट हैं या फिर आप कोई भी काम कर रहे हैं, आप अपनी जॉब कारोबार की मुनासिबत से कोई नई स्किल, कोई नया हुनर सीखना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फायदे, कुछ ऐसे फ़ायदे ज़रूर दे जाएगा कि जिनका इंतज़ार आप लोग एक अरसे से करते आ रहे हैं। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियां बांटते रहें। अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज। एक्वेरियस बुर्ज दल। एक्वेरियंस, वीनस जो कि आपके फोर्थ और नाइन्थ हाउस का लॉर्ड है, 19 मई को ये आपके फोर्थ हाउस में ही आ जाएगा। तो वीनस जब आपके फोर्थ हाउस में आएगा, तो उसकी वजह से आपके घर का माहौल बहुत अच्छा हो जाएगा। बल्कि वो तमाम एक्विश जिनके घर का माहौल एक अरसे से परेशान था, एक प्रेशर कुकर बना हुआ था, तो अब आप लोग अपने लिए, अपने घर वालों के लिए कुछ बेहतरी के काम करेंगे। अपने लिए, अपने घर वालों को खुश करने के लिए कुछ ऐसे काम करेंगे कि जिससे घर का माहौल अच्छा हो जाएगा। और इसके साथ साथ अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, ज़मीन खरीदना चाहते हैं, तो ऐसे कामों के लिए भी यह वक्त बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने लिए कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, लग्जरी आइटम्स खरीद सकते हैं, और इसके अलावा भी आप अपने घर को रेनोवेट कर सकते हैं, घर को सजा सकते हैं, अपने घर में कुछ बेहतरी वाली, कुछ लग्जरीज वाली, आरामदेह चीज़ें ला सकते हैं। और इसके साथ साथ अब आपका अपनी वालदा के साथ भी ताल्लुक़ अच्छा हो जाएगा। बल्कि वह तमाम एक्विश लोग जो अपने घरों से, अपनी फैमिली से, खसूसन अपनी वालदा से दूर रहते हैं, उन्हें अपनी वालदा से मिलने का मौका मिलेगा, तो घर का माहौल भी अच्छा होगा, बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे, आपके अपने जीवन साथी के साथ ताल्लुकात भी बेहतर हो जाएंगे। तो अगर तो आपके पैदायशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें। अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाइसिस बुर्ज हूद। पाइसियंस, वीनस आपके थर्ड और एट्थ हाउस का लॉर्ड है, 19 मई को आपके थर्ड हाउस में आ जाएगा। तो वीनस जब आपके थर्ड हाउस में आएगा, तो आपका अपने बहन भाइयों के साथ ताल्लुक बेहतर हो जाएगा,
आपकी बातचीत में नरमी आ जाएगी। आपके अंदर जो फनकाराना सलाहियतें हैं वो फनकाराना सलाहियतें निखर निखर के सामने आएंगी। आपके फाइनेंसेस अच्छे हो जाएंगे, प्रॉफिटेबल डील्स हो सकती हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, जैसे अगर आप राइटर हैं, पेंटर हैं, म्यूजिशियन हैं, एक्टर हैं, या फिर आप कोई भी ऐसा क्रिएटिव काम करते हैं, तो ये वक्त आपको इंशाल्लाह बड़े फ़ायदे देगा। और अगर आप इन सेक्टर्स में, आप राइटिंग में, पेंटिंग में, डिज़ाइनिंग में, म्यूज़िक में, एक्टिंग में, मार्केटिंग में, टीचिंग में अपना नाम बनाना चाहते हैं, तो ये वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो अगर तो आपके पैदाइशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। तो अगर तो आपके पैदाइशी जायचे में वीनस अच्छा बैठा हुआ है, तो ये वक्त आपको कुछ बड़े फ़ायदे ज़रूर देगा। और अगर आप अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस करवाना चाहते हैं, अपना बार चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें कांटेक्ट कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे, सलामत रहें, खुशियाँ बांटते रहें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।